अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो ट्रू मीडिया चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और नए वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए बेल आइकॉन पर क्लिक करना ना भूलें। इस वीडियो को लाइक, कमेंट्स और शेयर अवश्य करें। और आइए अब एक बहुत प्यारी शख्सियत, बहुत अच्छी शायरा, जो एक बहुत बड़ी गायनेकोलॉजिस्ट हैं रुड़की और उत्तराखंड, बल्कि मैं ये कहता हूँ कि हिंदुस्तान की अगर चंद कुछ बहुत ही अच्छी गायनेकोलॉजिस्ट डॉक्टर्स का हम जिक्र करें तो उसमें डॉक्टर वारिज़ा का नाम शामिल होगा। बहुत प्यारा लहजा है, बहुत अच्छी शायरी करती है, तरन्नुम भी बहुत खूबसूरत है, लेकिन अगर इस वक्त में वो एडजस्ट करके तरन्नुम से ही कुछ हमको सुना दे तो अच्छा लगेगा। बहुत बहुत प्यारी आवाज़ के मालिक हैं मोहतरमा डॉक्टर वारिज़ा साहिबा से मैं गुजारिश कर रहा हूँ। अभिव्यक्ति के मंच को प्रणाम करती हूँ और रागिनी जी आपके लिए आपके डिपार्टमेंट की कुछ पंक्तियाँ यहीं से शुरुआत करती हूँ कि आज़ादी अभिव्यक्ति की हो, आज़ादी अभिव्यक्ति की हो इससे तो इनकार नहीं, मर्यादा से बाहर हो वो तो होती स्वीकार नहीं। हम मौलिक अधिकारों की बातें और दावे करने वाले, कर्तव्यों का ज्ञान न हो तो हम इसके हकदार नहीं। भाषा जो शालीन न हो, जो दूजे का अपमान करे, जो उत्प्रेरण अपराधों की हो, न्याय विरोधी काम करे। भाषा जो शालीन न हो, जो दूजे का अपमान करे, उत्प्रेरण अपराधों की हो, न्याय विरोधी काम करे, जो ठेस हो इस संप्रभुता पर और झूठ का ही गुणगान करे, उच्च श्रृंखल हो जो निर्लज हो, न्यायालय का अवमान करे। ऐसी भाषा अभिव्यक्ति मेगर कोई भी अपनाता है, स्वातंत्र नहीं अभिव्यक्ति का ये दंडनीय कहलाता है। और इसी कविता का और चार लाइनें हैं कि कौन सी भाषा जो नैतिकता का ओढ़ लबादा द्रोही का गुणगान करे, निज स्वार्थ भाव से प्रेरित हो जो धर्म विरोधी काम करे, जो राष्ट्रगान और राष्ट्रध्वजा का दुर्हित में अपमान करे, सौहार्द बिगाड़े जो घर का निज देश का निंदा गान करे। ऐसी भाषा अभिव्यक्ति में गर कोई भी अपनाता है, स्वातंत्र नहीं अभिव्यक्ति का ये देश द्रोह कहलाता है। दोस्तों, माँ और पुत्र इस संबंध को, इस अटूट संबंध को कोई नकार नहीं सकता। आज शहीद दिवस है, कुछ यादें उन सपूतों के लिए जिनके कोई नाम नहीं, कोई जात नहीं, कोई धर्म नहीं। धिक्कार है ऐसे बेटों पर, धिक्कार है ऐसे बेटों पर जो माँ के ही ना हो पाए, घर फूंक तमाशा देखें जो ममता का कर्ज भी ठुकराएं। ऐसे बेटों को हम भी अब एक पाठ पढ़ाना चाहेंगे, बस बहुत हुआ अब और नहीं, दो टूक बताना चाहेंगे। जिस घर में किलकारी गूंजी और आंगन में चलना सीखा, माटी की सौंधी खुशबू में जिस सपनों ने पलना सीखा, जिस घर में किलकारी गूंजी और आंगन में चलना सीखा, माटी की सौंधी खुशबू में जिस सपनों ने पलना सीखा, उस घर आंगन दहलीज की मर्यादा का तुमको मान नहीं। तुम इसी माटी के पुतले हो, क्या इसका भी संज्ञान नहीं। दिल में नफरत का जहर लिए लब पर मुस्कान सजाते हो, क्यों हो न सके तुम इस घर के जब नमक इसी का खाते हो। माने तो अपने बेटों में बस थोड़ी सी खुशियां चाहिए, तुमसे इतना भी हो न सका, तुम क्या बेटे और क्या भाई। ये कैसे बेटे हो जो माँ के दिल को तोड़े जाते हो, यूं जख्मों को अनदेखा कर फिर जख्म ही छोड़े जाते हो। माँ की पीड़ा का भान न हो अब इतने तुम नादान नहीं, माँ की पीड़ा का भान न हो अब इतने तुम नादान नहीं। तुम हो चाहे जो कुछ भी हो, पर कुछ भी हो इंसान नहीं। हो जात धर्म मजहब कोई, हम वो भारत के बेटे हैं।
हो जात धर्म मजहब कोई, हम वो भारत के बेटे हैं जो माँ के एक एक आंसू का अंजाम लहू से लेते हैं। तुमने क्या सोचा माँ को यूं जो चाहे तुम कह सकते हो? तुमने क्या सोचा माँ को यूं जो चाहे तुम कह सकते हो? फिर किस हक से बतलाओ क्यों तुम इस घर में रह सकते हो? तुम्हें जहां मिले, तुम्हें जहां मिले झोली भर भर सपने सारे पा सकते हो। दर खोल दिए हैं लो घर के, तुम चाहो तो जा सकते हो। पर याद रहे इस दर से जो एक बार कदम उठ जाएंगे, फिर पछताना चाहे कितना ये दर ना खुलने पाएंगे। रहना चाहो जो इस घर में है इस पर भी एतराज नहीं, दस्तूर शराफत के होंगे पर तब बिगड़े अंदाज नहीं। प्रारब्ध तुम्हारी मर्जी है, अब रास्ता भी चुनना होगा। प्रारब्ध तुम्हारी मर्जी है, अब रास्ता भी चुनना होगा। गर चाहो घर में रहना तो फिर बेटा भी बनना होगा। ऐसा बेटा जो रोम रोम से माँ की जय जयकार करे, ऐसा बेटा जो वक्त पड़े तो माँ पर जान निसार करे। मेरे जख्म से नहीं मुनसलिक तेरे फैसले तेरे हाथ हैं। मेरे जख्म से नहीं मुनसलिक तेरे फैसले तेरे हाथ हैं। तो ये दर्द गम के सवाल क्या, मेरे हौसले मेरे साथ हैं। मेरे ख्वाब हैं कहे अनकहे, सदा फ्री मेरी बेखुदी। मेरे ख्वाब हैं कहे अनकहे, सदा फ्री मेरी बेखुदी। रहे गर्दिशों में भी हर कदम मेरे काफिले मेरे साथ हैं। वो रफीक हों या रकीब हों, कमोबेश हैं सभी मेहरबान। वो रफीक हों या रकीब हों, कमोबेश हैं सभी मेहरबान। तेरी बेरुखी का मलाल क्या, ये तो सिलसिले मेरे साथ हैं। नहीं, वो रफीक हो या रकीब हो, कमोबेश हैं सभी मेहरबान। तेरी बेरुखी का मलाल क्या, ये तो सिलसिले मेरे साथ हैं। ये नवाजिशें तेरी मुख्तसर मेरे दर्द को न मिटाएंगी। ये नवाजिशें तेरी मुख्तसर मेरे दर्द को न मिटाएंगी। मेरी मंजिलें अभी दूर हैं, मेरे मसलहे मेरे साथ हैं। मेरी प्यास की न तू बात कर, मुझे तिश्नगी का सुरूर है। तेरे रास्ते रहे मखमली, मेरे मरहले मेरे साथ हैं। शुक्रिया, माफी के साथ में। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो ट्रू मीडिया चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और नए वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए बेल आइकॉन पर क्लिक करना ना भूलें। इस वीडियो को लाइक, कमेंट्स और शेयर अवश्य करें।